तो राम राम भाइयों। रोहित भाई ने बोल दिया कि बुलडोजर या टोचन किंग में से रोड रोलर से टोचन करेंगे। आपको मैं अभी वीडियो में बताऊंगा वो बोल रहे हैं। इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब और लो भाई, आज बुलडोजर आया था अपने पास। चाचा करो, चाचा स्टार्ट इसने। तेरी हो गया नहीं, बुलडोजर का नाम लिया मैंने, डर का हो गया यो। निब लेके आऊं इसने खिंचू। फिर कमेंट कर दो भाई, इसके साथ टोचन कराएं बुलडोजर का या टोचन किंग का। जल्दी जल्दी सारे भाई जाके कमेंट करो, फिर इसके साथ टोचन करके आपसे भी वीडियो दिखाते हैं। लो भाई, आज बुलडोजर आया था अपने पास। चाचा करो, चाचा स्टार्ट इसने। तेरी हो गया नहीं, बुलडोजर का नाम लिया मैंने, डर का हो गया यो। निब लेके आऊं इसने खिंचू। फिर कमेंट कर दो भाई, इसके साथ टोचन कराएं बुलडोजर का या टोचन किंग का। जल्दी जल्दी सारे भाई जाके कमेंट करो, फिर इसके साथ टोचन करके आपसे भी वीडियो दिखाते हैं।